Projectile means if I throw any body, then it will trace some curved path. And this path trace is a parabola. This motion is called projectile motion. Now you see that I am considering one bullet fired at some angle alpha and projection velocity u, and then it will have two components. One component is u cos alpha, horizontal component of velocity. Other component is u sin alpha. It is vertical component of velocity, u sin alpha. Remember that u cos alpha remains constant throughout the motion. For example, just see that if u is 20 meter per second and alpha is 30 degree, obviously horizontal component will be 20 cos of 30. And for timing, we will take this value 1 for matter of convenience, so that I can write here this value will be 8.66 meter per second. I am changing the value for matter of simplicity. Obviously, u sin alpha will be 5, and u sin here 10 sin 30, that will be equal to 5 meter per second. So, जैसे ये projectile अपना path trace करता रहेगा, तो मैंने उसको पूछा है कि आपकी horizontal velocity क्या है? At any particular instant, कोई भी instant पर भी पूछ सकते हैं. Projectile ने कहा कि मेरी velocity है, horizontal component है 8.66. आगे चलकर मैंने और पूछा है कि आपकी velocity क्या है, horizontal component क्या है? तो जवाब आया है 8.66. कहीं भी पूछूं तो वही जवाब आ रहा है 8.66 meter per second. In other words, horizontal component of velocity remains constant throughout the motion. In projectile motion, u cos alpha is horizontal component of velocity and it remains constant. Now you will see that about vertical component of velocity. Vertical component of velocity is saying sin 30, that is 5 meter per second. At any instant, I will ask to the projectile what is the vertical component of velocity. Answer is 3. हमने आगे जाकर थोड़ा सा और पूछा है कि आपकी वेलोसिटी क्या है, तो जवाब आया है, और आगे जाकर पूछते हैं तो आंसर आया है 1. इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी डिक्रीजेस. वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी क्या होती जा रही है? कम होती जा रही है. इस प्रकार से कहीं ना कहीं एक इंस्टेंट आएगा जहां वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी क्या है? जीरो. इट मीन्स इसके बाद पार्टिकल और ऊपर नहीं जा सकता. दिस इज द मैक्सिमम हाइट रीच बाय प्रोजेक्टाइल. प्रोजेक्टाइल इज सेड टू बी रीच एट मैक्सिमम हाइट एच. एक बात ध्यान रखना है कि एट टॉप ऑफ द पाथ वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी इज जीरो एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी इज यू कॉस अल्फा दैट रिमेन्स कॉन्स्टेंट एट एनी इंस्टेंट. इस प्रकार से हमने आज देख लिया है कि कैसे ये वेलोसिटी चेंजेस होते हैं. नाउ यू नो वेरी वेल हाउ आई विल राइट दिस. जस्ट यू लिसन वेरी केयरफुली दैट कंसीडर ए प्रोजेक्टाइल प्रोजेक्टेड विद इनिशियल वेलोसिटी यू एट एन एंगल अल्फा. देन देयर विल बी टू कंपोनेंट्स. हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यू कॉस अल्फा, it remains constant throughout the motion, and vertical component u sin alpha, which is a vertical component, it goes on decreasing, and at some instant that vertical component will become zero and particle is said to be reached at maximum height. Then after, vertical component of velocity will go on increasing. But the question is that
Now you see that how we will represent this by mathematical equation. How we will represent it mathematical equation? Therefore, फिर एक बार आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ कि हमने पहले क्या कंसीडर किया था. That project line is projected with initial velocity u at an angle alpha. Now this will trace some path. मैंने पहले कहा है कि ये parabolic path है. But how? And that we are going to see now. So consider a particle at any distance is at point A. Let you will see that जैसे पार्टिकल कर पार्ट ट्रेस कर रहा है horizontal और vertical, horizontal और vertical distance simultaneously travel हो रहे हैं. यानी पार्टिकल horizontal distance भी travel कर रहा है और vertical distance भी travel कर रहा है. And let t is a time at this instant. T is a time at this instant. So x distance, horizontal distance is covered in time t, and in same time t, vertical distance y is also covered. Now you see that I will consider first vertical motion. You know very well this is a vertical component u sin alpha, and u cos alpha is horizontal component which remains constant. Vertical component is a variable, it will go on decreasing. I will consider a Newton's equation s is equal to ut plus minus 1 half g into t square. Now you see that you may ask why you are using this equation. See that when our particle is moving, it is under the gravitational acceleration. Its motion is under gravitational acceleration. Aur koi acceleration nahi. Particle is moving only under the gravitational acceleration. और ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या है? कांस्टेंट है फॉर गिवन प्लेस. क्योंकि आपने ये सुना होगा कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हर एक जगह पर वेरी होता है. बट फॉर दिस गिवन स्पेस वी आर एज्यूमिंग ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी इज व्हाट कांस्टेंट. एंड एज द एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट वी कैन यूज द न्यूटन रिलेशन. न्यूटन की रिलेशन हम कब यूज करते हैं? जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है. और इसीलिए यहां पर मैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कंसीडर कर रहा हूं कांस्टेंट है. व्हाई सम इज टू देयर नाउ? बिकॉज आई एम कंसीडरिंग वर्टिकल मोशन फ्रॉम ओ टू पी. यानी इसके बाद मेरा स्टेटमेंट क्या रहेगा? एज द एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट वी विल कंसीडर वर्टिकल मोशन फ्रॉम ओ टू पी एंड वी विल यूज द न्यूटन्स इक्वेशन ऑफ मोशन. और इसके बाद आगे बढ़ते हैं. O to P अगर वर्टिकल मोशन कंसीडर किया जाए तो वर्टिकल डिस्टेंस कितना ट्रेवल हुआ है? y. और y का मतलब क्या है? इनिशियल वर्टिकल कंपोनेंट का वेलोसिटी. यूजुअली आप लोग क्या गलती करते हैं? u ही लिख देते हैं. u नहीं लिखना है, वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, दैट इज द इनिशियल वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी u sin अल्फा इनटू p. p इज अ टाइम एंड y प्लस या माइनस. माइनस माइनस कब यूज करते हैं? व्हेन पार्टिकल इज मूविंग अवे फ्रॉम द अर्थ. और प्लस कब यूज करेंगे? व्हेन पार्टिकल इज मूविंग टुवर्ड्स द अर्थ. पार्टिकल अर्थ की तरफ आ रहा है इनिशियली. यानी इनिशियली पार्टिकल इज मूविंग अवे फ्रॉम द अर्थ इनिशियली, एंड देयरफॉर वी आर यूजिंग माइनस साइन. लेकिन देखिए ना, मैंने अगर किसी टॉप ऑफ टावर से अगर एक कोई प्रोजेक्टाइल ऐसे थ्रो किया होता तो डायरेक्टली इट विल स्टार्ट टू कम डाउन. इनिशियली इट इज कमिंग टुवर्ड्स द अर्थ इनिशियली. सो यहाँ पर इनिशियली अवे फ्रॉम द अर्थ है इसके माइनस साइन. एंड दिस इज वन हाफ जी इनटू पी स्क्वायर. नाउ यू सी दैट यहाँ पर ये तो इक्वेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने ब्लॉक किया है. और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रिमेन्स कॉन्स्टेंट. देखा आपने एक्स डिस्टेंस जो है ना वो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस का बोलते हैं. प्रोजेक्टाइल हमारा ऐसे नहीं आया है, हमारा प्रोजेक्टाइल ऐसे आ रहा है, एक्स भी डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है और वाई भी ट्रेवल कर रहा है इन सेम टाइम टी. यानी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक्स अपॉन टी. और आप ही ने तो कहा है, आप ही ने तो समझा है. क्या समझा है? हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रिमेंस कांस्टेंट. और वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो रिलेशन क्या करेगा? हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टाइम टी इज इक्वल टू u cos अल्फा. हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल मोशन कंसीडर कर रहे. एक बात ध्यान रखना है, इस इक्वेशन में हमने क्या यूज किया है? वर्टिकल मोशन फ्रॉम ओ टू पी और यहां पर हॉरिजॉन्टल मोशन फ्रॉम ओ टू पी. और इस प्रकार से आपने देखा होगा, इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूं, पी इज इक्वल टू एक्स अपॉन यू कॉस ऑफ अल्फा.
सिंप्लीफाई किया है और कुछ नहीं, जस्ट सिंप्लीफिकेशन है। अभी ये टी इस इक्वेशन में आप देखो यहां पर ये टी ये टाइम है, ये सेम है, तो मैं इस टी को यहां सब्स्टिट्यूट करता हूं तो ये सिंप्लीफाई करेंगे, तो ये सिंप्लीफाई करने के बाद जैसे कि मैं पहले सब्स्टिट्यूट करता हूं u साइन अल्फा, टी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूं एक्स अपॉन यू कॉस अल्फा माइनस वाई माइनस यू नो बिकॉज इनिशियली मूविंग अवे फ्रॉम द अर्थ वन हाफ जी इंटू एक्स स्क्वायर अपॉन यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर अल्फा। अभी आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे ना, थोड़ा आप बाद में भी ट्राई करो कैसे सिंप्लीफाई करना है। आफ्टर सिंप्लीफिकेशन यू विल गेट एक्स टैन अल्फा वाई इज इक्वल टू एक्स टैन अल्फा माइनस वन हाफ जी एक्स स्क्वायर अपॉन यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर अल्फा। देखा आपने इसमें दिस इज नथिंग बट द क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन टर्म्स ऑफ एक्स, और ये जो इक्वेशन है ये तो इक्वेशन ऑफ मोशन है, दिस इज द पार्ट ट्रेस। ये इक्वेशन हमें एक्स की वैल्यू मिलेगी तो वाई की वैल्यू मिलेगी, यानी वी कैन प्लॉट द पॉइंट वेयर इज द पार्टिकल। इस प्रकार से ये इक्वेशन है ट्रैजेक्टरी इक्वेशन, इसको ट्रैजेक्टरी इक्वेशन ऑफ प्रोजेक्टाइल भी बोलते हैं। और ये क्वाड्रेटिक है, द क्वाड्रेटिक मींस व्हाट, पैराबोला। एज दिस इज अ क्वाड्रेटिक देयरफॉर दिस इक्वेशन इज अ पैराबोला मींस पार्ट ट्रेस इज व्हाट पैराबोला। इसी के साथ हमने ये ट्रैजेक्टरी इक्वेशन समझ लिया है, दिस इज कॉल्ड द ट्रैजेक्टरी इक्वेशन एंड पार्ट ट्रेस इज व्हाट पैराबोला। बढ़ना है आगे और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हमारे पास अभी एक इक्वेशन आया है y इज इक्वल टू एक्स टैन अल्फा माइनस वन हाफ जी एक्स स्क्वायर अपॉन यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर अल्फा। आप कहेंगे सर ये इक्वेशन मैं ध्यान कैसे रखूंगा, तो मैंने कहा है कि आपको इसको ध्यान नहीं रखना है, आप इसको बार बार नहीं करेंगे, जब भी आपको इसकी आवश्यकता होगी आप इसको ऑब्जर्व कर दे जाएंगे, ऑब्जर्व वेरी क्लीनली और यू कैन डिराइव इट आल्सो एट अ टाइम व्हेन यू रिक्वायर इट, इफ यू विल टू थ्री टाइम्स इफ यू डिराइव इट नो नीड टू मग इट। बात यह है कि ये प्रोजेक्टाइल जाकर कहां स्ट्राइक हो रहा है, देखा आपने यहां पर ये जहां भी स्ट्राइक हो रहा है दैट इज द पॉइंट बी से यहां। क्या बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट हम बता सकते हैं, अगर ये एक्स एक्सिस है तो एक्स एक्सिस है तो इसके कोऑर्डिनेट मैं आर लिखता हूं बिकॉज ओ टू ए इज द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ट्रैवल्ड ड्यूरिंग इट्स मोशन। इन अदर वर्ड्स वी आर कंसिडरिंग ओ एक्स एज अ हॉरिजॉन्टल ग्राउंड एंड प्रोजेक्टाइल विल स्ट्राइक एट पॉइंट बी, सो दिस इज व्हाट रेंज आर। Horizontal distance covered by projectile is called range. यानी मुझे इसके बाद क्या लिखना है बताया आपको, रेंज फिर डबल अंडरलाइन करेंगे हम लिखते हो, और रेंज डबल अंडरलाइन करेंगे और आगे लिखेंगे इज द horizontal distance covered by projectile। लेकिन ये स्ट्राइक कहां हो रहा है, ये जहां स्ट्राइक हो रहा है उसके बाद जो मैं बोलने वाला हूं आपको अच्छी तरह से सुनना है। It is striking the point which is on a line passing through point of projection. यानी projectile is striking on the point or on the plane. Projectile is striking on the plane. ठीक तरह से सुनना है. Projectile is striking on the plane passing through something बोलो through point of projection. पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन में से पास हो रहा है ये पॉइंट, ये आगे चलकर मैं एनालिसिस में बहुत इंपॉर्टेंट है के अंदर जो मैं बोल रहा हूं। आगे बढ़ते हैं और इस रेंज यानी आर हमें निकालना है, वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो ही होगा ऑब्वियसली, एक्स एक्सिस पर है ना पॉइंट भी तो वाई की वैल्यू क्या होगी जीरो, वेरी ऑब्वियसली। ये जो इक्वेशन हमारे पास ट्रैजेक्टरी इक्वेशन है, ऑफ कोर्स दिस इज द न्यूटन्स पैटर्न, दिस इक्वेशन इज न्यूटन्स पैटर्न, और इस इक्वेशन में हम y की वैल्यू रखेंगे जीरो, x की वैल्यू रखेंगे r, tan अल्फा को मैं स्प्लिट अप कर देता हूं sin अल्फा cos अल्फा माइनस वन हाफ जी
एक्स की वैल्यू है आर।